Good morning, students. In the last class, we did question answers of the chapter Neha's Alarm Clock, and today we will do exercises of this chapter. So, students, let's begin. So, first exercise is word building. In this, what will you do? Find the hidden words. हिडन क्या होते हैं? छिपे हुए वर्ड्स हमें तलाश करने हैं. और कौन से वर्ड देखने हैं? मदर, बर्ड्स, क्लॉक, अलार्म, हैप्पी, मॉर्निंग, हॉलीडे, हंगरी, संडे. So students, you will have to find these words in this puzzle. So number one has been done for you. Mother is here. Next है birds. So it is here birds. Next one clock. Okay, so it is here clock. Then alarm, and we will find it here, alarm. Okay, then next one happy, and the word is here, happy. Then morning, this is morning, and we will find it here, holiday, and holiday is here. ठीक है, तो you will write all these in this book. Hungry, and hungry is here. Sunday, and you will find it this one, Sunday. So students, these are the word puzzles, and you will have to find all these in this. Now next exercise. Who said these words and to whom? ये वर्ड्स किसने किसको कहे? ठीक है, who said यानी कि किसने कहे, and to whom से कहे थे. तो हमें ये देखना है कि ये वर्ड्स किसने किससे कहे थे. wake up fast, ये किसने कहा था? ये बर्ड्स ने कहा था. ये बर्ड्स ने कहे थे. यहाँ पर राइट करेंगे बर्ड्स, और टू whom नेहा, ये नेहा से कहे गए थे. माँ, who woke me today, ये किसने कहा था? माँ. who woke me today, आज मुझे किसने उठाया? ये नेहा ने कहा था. यहाँ नेहा फिल करेंगे आप, और यहाँ पर मदर फिल करेंगे. टू whom, तो मदर से कहा था नेहा ने. Why do you sleep at 9 every night, ये वर्ड्स किसने कहे थे? ये मदर ने कहे थे नेहा से. तो आपको क्या राइट करना है? यहाँ पर आपको बर्ड्स राइट करना है, और फिर यहाँ नेहा राइट करना है. उसके बाद नेहा एंड मदर, देन मदर एंड नेहा. ओके, तो यू विल राइट इट योर सेल्फ नाउ. Now we will use was and were. Okay, this exercise is related to was and were. What is the meaning of was? Tha. And what is the meaning of were? The. Use the help box to fill in the blanks.
अब इस हेल्प बॉक्स से आपको ये वर्ड्स दोनों लेने हैं और यहाँ पर फिल करना है। देखिए बच्चों, वॉज मीन्स था होता है, ये पास्ट टेंस में यूज़ होता है, और वर भी। और वॉज हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आता है, वन सब्जेक्ट के साथ आता है, और वर प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आता है। तो आपको ये ईज़िली समझ आ जाएगा कि हमें वॉज और वर कैसे फिल करना है। सो लेट्स स्टार्ट। राम डैश अ गुड फुटबॉल प्लेयर। राम था एक अच्छा फुटबॉल प्लेयर, तो हमें यहाँ पर वॉज फिल करना है क्योंकि राम सिंगुलर सब्जेक्ट है। ओके, नेक्स्ट, द काउस ग्रेजिंग इन द फील्ड। काउस यानी जो गाय हैं वो क्या कर रही थी, ग्रेजिंग, चर रही थी, इन द फील्ड, खेतों में। ये काउस जो है हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, इसीलिए हम यहाँ पर वर फिल करेंगे। ठीक है, यहाँ पर आप वर फिल करेंगे। नेक्स्ट है माई ट्वाइस। ट्वाइस क्योंकि प्लूरल है, इसीलिए हम यहाँ पर भी वर फिल करेंगे। हर फ्रॉक, फ्रॉक सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हम यहाँ पर वॉज फिल करेंगे। हर फ्रॉक वॉज टू लॉन्ग। द मार्केट वॉज, मार्केट एक है, सिंगुलर है, मार्केट वॉज क्लोज्ड, यहाँ पर हम वॉज राइट करेंगे। द चिल्ड्रन, चिल्ड्रन क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट है, तो इसीलिए हम इसको वर फिल करेंगे। द चिल्ड्रन वर हैप्पी। द फ्लावर्स केप्ट इन अ वास, तो ये भी हमारा प्लूरल है, इसलिए हम यहाँ पर भी वर ही फिल करेंगे। तो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम वर और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम वॉज फिल करते हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स, नाउ डू ऑल दीज exercises in your book and learn all these also.